गाइस देख सकते हैं, इसका हमने सारा पाइप डाल दिया। हम इसका भी सेटिंग करने जा रहे थे तो इसका सीकेपी का डब्बा निकाल के रखा हुआ था किसी ने, और आप देख सकते हैं अब ये डायरेक्ट करने का देखो क्या तरीका है। अब ये एकदम आसान तरीका है, ऐसा पकड़ो भाई। और आसान तरीका क्या है देखो, इसको लिया, इसको डायरेक्ट कर दिया। ये इतना आसान तरीका है। ये यहाँ से वायर काटने का कोई अब यहाँ से आपका ख़राब होएगा पूरा सॉकेट के साथ, समझे। तो ऐसा काम कोई भी ना करे, ये सीएनजी वाले ने किया। अभी ऐसे जुगाड़ू काम करने के बाद कस्टमर को भी फिर खर्चा आता है ना वायरिंग का वगैरह, ये 10 काम आता है। अभी चलो यहाँ से अपन वायर जोड़ लेंगे, यहाँ से इनका काम कर देंगे, मगर क्या होता है ऐसा काम करेंगे तो काम नहीं बनता ना भाई। और ये सीएनजी वाले ऐसा काम करेंगे ऐसा लगता तो ये तो चपरासी ने काम किया। तो ज़रा ये सब चीज़ों का ध्यान दीजिए। देख सकते हैं वायर देखो कहाँ से काटा है, ये कोई तरीका नहीं है।